तो हेलो हेलो गाइज, वेलकम टू माय सेकंड ब्लॉग। तो गाइज जब ब्रूनो सोता है तो उसका हम लोग गुस्सा दिखाने वाले हैं, ठीक है। आप देखना, मेरे लिए भी थोड़ा खतरनाक ही है। तो ये देखो सो रहा है, एसी चालू है, ये देखो, ठीक है। अब इसका हम लोग गुस्सा दिखाने वाले हैं, थोड़ा सावधान रहना पड़ेगा हमको भी। उठो ब्रूनो, ये दांत देखो भाई, उठो। ये देखो बहुत गुस्सा इसको बहुत गुस्सा आती है, ये देखो बहुत गुस्सा आती है भाई इसको। तो भाई इसको सोने देते हैं। ऐसी और वीडियो पाने के लिए लाइक करना, सब्सक्राइब करना, प्लीज़ सब्सक्राइब कर देना, ठीक है।